हाय गाइस, गुड आफ्टरनून। आप सभी का मेरा ब्लॉग में स्वागत है। देखिए, सर्दी खांसी का काढ़ा बना रहे हैं। आदी, दालचीनी, लौंग, गोलकी, गुड़, तुलसी पत्ता दे के सबको कूटेंगे। देखिए, कूट के बनाएंगे सब। देखिए, चाहे पानी है ये सूख जाएगा, बन जाएगा काढ़ा। ये देखिए गुड़ है, गुड़ गुड़ डाल रहे हैं, तुलसी पत्ता, दालचीनी सब धो के रखा हुआ है, सब डाल रहे हैं। सब गोलकी को कुछ कस कर देंगे, कुछ कस करके इसको डालना है। तैयार हो जाएगा तो फिर इसको छान, आधा हो जाएगा पानी, तब इसको छान के